हेलो गुड मॉर्निंग लेट्स बिगिन द न्यू ब्रांड न्यू टॉपिक दैट इज ट्रिग्नोमेट्री आई वेलकम यू बैक इन लो मैथ चैनल एंड हियर वी हैव द न्यू टॉपिक दैट इज ट्रिग्नोमेट्री बट बिफोर वी बिगिन द ट्रिग्नोमेट्री आई वुड लाइक टू टेल यू द सिलेबस फॉर योर PT1 इज योर रियल नंबर देन पॉलिनोमियल्स देन लीनियर इक्वेशन राइट एंड ट्राइंगल्स राइट So these are the topics for your PT1. So I do expect from you that you should start your revision from the triangle topic. And as I have said, this is I'm talking about Vibgyor students. Okay. So just start working on the triangle topic with the exercise from the textbook. And don't think it is done in the school and the same thing why I have to do. I'm expecting you to revise. That means you have to solve it all by yourself. So if you solve it, right, if you solve it, then only you understand that whether you have done it or no. So once all the exercises and its solved examples together, everything you must complete. Okay, so that's what I'm expecting. Every day one exercise if you take extra, then that would be sufficient. That would be really sufficient to complete your complete syllabus before your PT1. Right, so every day slowly one by one you will complete it and fetch some time to revise. Okay, so we'll stop this here. We'll start quickly trigonometry. Please see that you complete your triangle topic, revision of triangle topic. Ask me doubt if you have whatever doubts you have, all that I will consider and I will prepare another video if you want, but try to complete it. Okay, so from today itself I should start getting the doubts. Okay, I must get the doubt. First exercise, second exercise, whatever doubt you have, I should get it. Okay? Chalo, let's begin the trigonometry now. Trigonometry is nothing other than right angle triangle. It is just basically the use of right angle triangle properly. That's it. So, if you have maybe a right angle triangle in this manner, just imagine ABC, right? And imagine if your two sides are given like 4 cm or 3 cm. Isn't it you can find the third side? The hypotenuse using Pythagoras theorem, right? But this is about relation between sides. If you want to know the relation between angles, if you want to check, okay, if this angle is 30 degree, then how is this angle is going to be 60 degree? As it is 90, check karlo, 30 plus 60 is 90, 90 plus 90 180, right? So basically if I consider this angle is maybe ये जो एंगल है ये एंगल मे बी 40 डिग्री होता तो ये एंगल कितना होता इट इज़ सपोज टू बी 50 डिग्री क्योंकि इन दोनों का एडिशन कितना हो जाता है 90 हो जाता है बिकॉज ये ऑलरेडी 90 है 90 प्लस 90 180 तो एडिशन ऑफ दिस टू एंगल्स आर नथिंग बट 90 डिग्री इफ द एडिशन इज 90 वी कॉल दोज एंगल्स एज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स सो इफ दिस एंगल इज 10 डिग्री इमेजिन ये एंगल 10 डिग्री है तो ये एंगल कितना हो जाएगा 90 माइनस 10 180 हो जाता सॉरी 80 हो जाता है राइट So if this angle is x, if I consider, this angle is going to be 90 minus x, right? So we call these two angles as complementary angles of each other. So this is about right angle triangle. So what else you should know about right angle triangle? That's what I discussed. One more thing one should know of complementary angles, this particular angle is, let me just erase it. Normally when we consider any side, we take x or y, right? We consider that anything as a side if I consider. So similarly, if I want to consider the angle, we consider normally as a theta. Theta is a simple symbol. It's like O and a horizontal line in between. This is the symbol of theta. You can check here. This is a theta. Theta means it's like same like x and y. Only thing is that we should differentiate between angle and sides. Therefore, we are using some different notation, that is theta, right? That's it. So this is what we call as angle. So what will be angle A then? It will be 90 minus theta. So however, whatever the value of theta is, maybe 10 degree, 20 degree, whatever the 30 degree and all, this will be 90 minus the same. That's what we call as about right angle triangle. There is some other things one should know about right angle triangle. Imagine if this is the right angle triangle, maybe PQR.
these two angles, that is angle P and angle R, are always acute angles. Acute angles, isn't it? It is, their addition is 90, so it must be less than 90. So they are always acute angles, right? At the same time, imagine, I consider here this angle as theta, maybe angle R as theta. It's not necessary always you should consider that as theta. You can consider even P as theta. So this will be 90 minus theta, right? Now when it comes to the angle, let us know how the sides are with respect to the angle. So imagine if I consider this is the right angle triangle and this is theta. Here is ABC. This side is called as the opposite angle of the theta. Opposite side of the theta, right? Opposite side of this particular angle. So which is opposite side? AB is opposite side. And this one is called as adjacent side. Because it is just connected to it. Now you will say ki ye bhi connected hai, ye bhi adjacent ho sakti hai. No, this is called as a hypotenuse. Hypotenuse has got its own special name. So we are left with the remaining side. One is called as a opposite side and other is called as a adjacent side. So imagine if I take this as a triangle. Imagine if this is theta, P, Q, R. This is angle 90 degree. With respect to theta, PR is called as the opposite side, of course. QR is called as a hypotenuse because it is opposite to 90, and then this one, that is PB, is called as adjacent side. Okay, why we are discussing all that? Because it is necessary to know about all these things in the beginning itself. Okay, so let us now continue the trigonometry, the introduction of it. It's a very simple approach, very simple approach. Suppose imagine mere paas aise do triangles hai. Just imagine ABC, एक का एंगल ऐसे 30 डिग्री है एंड यहाँ पे 90 है, तो ऑफ कोर्स ये एंगल 60 डिग्री हो जाएगा. और देर इज अ वन मोर राइट एंगल ट्राइंगल आई ड्रिव विच इज नॉट ऑफ द सेम साइज, पीक आई ड्रिव पी क्यू आर विच इज नॉट ऑफ द सेम साइज, बट यस एंगल्स आर सेम 30, 90 एंड 60, राइट? सो डोंट यू थिंक ये ट्राइंगल सिमिलर है? आई मीन टू से ट्राइंगल ABC इज सिमिलर टू ट्राइंगल PQR. If they are similar, how about the ratios? Equal AB upon PQ is equals to BC upon QR is equals to AC upon PR. If I consider only two ratios for a while, and if I replace, that means BC if I shift here and PQ if I shift the other side, I get AB upon BC is equals to PQ upon QR. That means I wanted the ratio of the same triangle. That's the reason AB and BC I took together. So AB upon BC is equals to PQ upon QR. That means, don't you think, with respect to 30, if I check, in respect with 30, I get AB as opposite side. Right? Upon BC as adjacent side. So isn't it, of all this kind of a triangle, opposite side and adjacent side ka ratio jo hota hai, wo aata hai same constant. Matlab ek kuch to ek typical value uski aati hai, and that remains same for all such type of triangles. So even if I draw some larger triangle, but if it has got the same angles, 30 degree and 60 degree and all, isn't it, of this particular one element, the ratio will be same? Kyunki ye to similar hai, ratio is going to be same. Right? Is this clear? इसी ratio को now after this we are going to consider as a trigonometric ratio. The ratio what we are discussing here, the same we are going to consider now as a trigonometric ratio. Different trigonometric ratio. So let us understand what are trigonometric ratios. There are three basic ratios of trigonometry. I'll just discuss that now. तो आपने ये तो समझ में आ गया कि तीन sides को लेके ratios बनाने हैं. उनको बोलते हैं हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो. नाउ इमेजिन दिस इज द ट्रायंगल एबीसी. ऑफ कोर्स इट हैज टू बी राइट एंगल ट्रायंगल, एंड इफ दिस इज थीटा, विथ रिस्पेक्ट टू थीटा एबी इज अपोजिट साइड, बीसी इज एडजेसेंट साइड, एंड एसी इज हाइपोटेन्यूस. सो आई कैन टेक रेशियो एनी हाउ, लाइक सपोज इमेजिन इफ आई वॉन्ट टू टेक
ए बी मतलब अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस इमेजिन. तो द वेरी फर्स्ट रेशियो आई गेट इज नथिंग बट साइन थीटा इज इक्वल्स टू अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस. मतलब इट इज टेकन इन दिस वे लाइक सपोज आई वॉन्ट रेशियो ऑफ अपोजिट साइड ऑफ हाइपोटेन्यूस उसके नाम दे दिया उसका नाम क्या दिया है उसको साइन ऑफ थीटा दिया. तो वट इज साइन ऑफ थीटा इज इक्वल्स टू अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस. तो अपोजिट की जगह पे एडजेसेंट भी हो सकता है. तो इमेजिन इफ आई टेक एडजेसेंट साइड तो व्हाट डू आई गेट मे बी अनदर रेशियो आई हैव टू गिव नेम तो उसको नाम दिया एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस. तो आ गया मेरा अनदर रेशियो उसको क्या बोलते हैं हम लोग कॉस बोलते हैं. व्हाट इफ आई टेक नो हाइपोटेन्यूस लाइक अपोजिट साइड अपॉन एडजेसेंट साइड इफ आई वॉन्ट तो दैट विल बी अनदर रेशियो उसका नाम क्या है टैन थीटा. व्हाट इज इट अपोजिट साइड upon adjacent side and that is given a name as a tan theta. But you know mathematics and mathematicians always you know make things not easy. They just want to make it critical. So what if I think कि इसका एक अपोजिट भी हो सकता है मतलब हाइपोटेन्यूस अपन अपोजिट क्यों नहीं हो सकता. अगर अपोजिट अपन हाइपोटेन्यूस हो सकता है तो हाइपोटेन्यूस अपन अपोजिट क्यों नहीं हो सकता. तो यस हो सकता है इसका रेसिप्रोकल तो उसको अलग नाम दिया है. बेसिकली ये तीन ही रेशो है देखो तीन साइड का कॉम्बिनेशन तो हो चुका है लेकिन हर एक के अपने अपने रेसिप्रोकल है तो उसको नाम दिया है कोसेक थीटा. कोसेक थीटा इज इक्वल्स टू हाइपोटेन्यूस अपॉन अपोजिट साइड. देन सेम वे कॉस का भी रेसिप्रोकल हो सकता है. व्हाट इज कॉस का रेसिप्रोकल होगा तो वो हो जाएगा सेक थीटा. व्हाट इज सेक थीटा इज इक्वल्स टू हाइपोटेन्यूस अपॉन एडजेसेंट साइड. ये हो गया sec थीटा. और tan का रेसिप्रोकल हो जाएगा cot थीटा. तो what is cot थीटा इज इक्वल्स टू adjacent साइड उसका रेसिप्रोकल अपॉन ऑपोजिट साइड. ये हो गया cot थीटा. तो ये है मेरे 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज. ठीक है तो कैसे कैसे देख लो ट्राई टू अंडरस्टैंड. एक है sin cos tan ये बेसिक रेशियो है एंड cosec sec एंड cot दीज आर रेसिप्रोकल ऑफ द sin cos एंड tan. ओके यू हैव टू रिमेंबर साइन का रेसिप्रोकल कौन है. साइन का रेसिप्रोकल कौन है कोसेक है. कॉस का रेसिप्रोकल कौन है सेक है. एंड टैन का रेसिप्रोकल कौन है कॉट है. दिस यू नीड टू रिमेंबर एट एनी कॉस्ट. इट इज ऑल्सो वाइस वर्सा दैट मीन्स कोसेक का रेसिप्रोकल साइन है सेक का रेसिप्रोकल कॉस है एंड कॉट का रेसिप्रोकल टैन है. राइट इज दिस क्लियर. तो नीड टू रिमेंबर दिस एवरी टाइम यू वुड रिक्वायर दिस. तो आपको करना क्या है कुछ नहीं करना है साइन कॉस टैन याद करो और साइन का रेसिप्रोकल कौन है तो उसका उल्टा बोलना है बस दैट्स इट. दैट्स ईजी दैट्स वेरी सिंपल. तो कुछ नहीं सिंपल सी बात है. साइन थीटा इज अपोजिट साइड अपन हाइपोटेन्यूस कॉस थीटा इज एडजेसेंट साइड अपन हाइपोटेन्यूस दोनों में हाइपोटेन्यूस है एंड टैन में हाइपोटेन्यूस नहीं है तो वॉट इज इट एडजेसेंट अपॉन सॉरी अपोजिट अपॉन एडजेसेंट साइड जो टैन थीटा होता है दैट्स इट. लेकिन कभी कभी लोग क्या करते हैं इसको लिखने के तरीके बोलने के तरीके इसको सिन बोलते हैं सिन सिन थीटा. तो ये बहुत बड़ी गलती करते हैं. ये सिन नहीं है तो आप बोलोगे दिखने के लिए तो सिन दिख रहा है लेकिन बोलते साइन क्यों है. तो ये एस आई एन इज अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ वर्ड तो उस वर्ड का नाम है एस आई एन ई है वो ओके लेकिन हम लोग क्या करते हैं वो सबके शॉर्ट फॉर्म लेते हैं. तो अभी मैं आपको सबके फुल फॉर्म भी बता देता हूँ सो दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू. तो साइन का जो फुल फॉर्म है एस आई एन का फुल फॉर्म जो एस आई एन ई है ओके. कॉस का फुल फॉर्म कॉस थीटा का फुल फॉर्म क्या है वेरी मच रिक्वायर्ड है कोसाइन. कॉस का फुल फॉर्म क्या है कोसाइन देख लो ट्राई टू अंडरस्टैंड. को का मतलब है फ्रेंड ओके. कोसाइन मतलब उसका फ्रेंड. इनफैक्ट इन ट्रिग्नोमेट्री टॉपिक वी कॉल्ड एज कॉम्प्लीमेंट ऑफ साइन ऐसे बोलते हैं उसको. लेकिन हाँ ये बाद में आपको समझ में आएगा वो मतलब क्या है. अभी तक तो ये समझ लो कि वो साइन का फ्रेंड है ठीक है. तो कोसाइन ऐसा है. सिमिलरली टैन का जो फुल फॉर्म है वो है टैंजेंट ओके. टैंजेंट है. और टैन का फ्रेंड कौन है कोट कॉट थीटा विच इज को टैंजेंट. याद रहेगा ये है एक दूसरे के फ्रेंड ठीक है. देन वी हैव सेक थीटा. सेक थीटा इज सिकेंट एंड को सेक थीटा मतलब क्या होता है को
सेकेंड, मतलब ये एक दूसरे के क्या है, फ्रेंड्स है, ये रहा एक दूसरे के फ्रेंड्स। बात समझ में आ रही है? इज दिस क्लियर? गेटिंग इट? आई जस्ट होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। ओके, अब तो आपको अभी याद क्या रखना है, देखो क्या याद रखना है, आपको सारे ट्रिग्नोमेट्रिक सिक्स रेशियोज याद रखने हैं। ओके, आई होप यू कैन रिमेंबर इट, इजीली यू कैन रिमेंबर इट, एंड उसके डेफिनेशंस, इस ये जो है ये इसको बोलते हैं डेफिनेशन। ओके, उसको फॉर्मूला नहीं बोलते, वी डोंट कॉल दिस एज फॉर्मूला, दिस इज नथिंग बट डेफिनेशन ऑफ ऑल दिस रेशियोज। हम लोग नॉर्मली इसको ऐसे बोलते थे ना, ये फॉर्मूला है, ये इसका फॉर्मूला, फॉर्मूला नहीं है, ये क्या है, डेफिनेशन है, ये मीनिंग है उसका। तो साइन थीटा क्या होता है, इट इज़ अपोजिट साइड अपन हाइपोटेन्यूज। कॉस थीटा क्या होता है, एडजेसेंट साइड अपन हाइपोटेन्यूज। टैन थीटा क्या होता है, अपोजिट साइड अपन एडजेसेंट साइड। ये आपको याद रखना है, तीन ही याद रखना है, ये उल्टा है उसके, तो कौन किसका उल्टा है बस याद रखो, एंड दैट्स इट, द क्वेश्चन इज डन। ओके, सो एक मैं बोलता ना, एक 5 सेकंड में आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी। साइन का रेसिप्रोकल कौन है, कोसेक है। कॉस का रेसिप्रोकल कौन है, सेक है। एंड टैन का कौन है, कॉट है। सो वेरी सिंपल, ठीक है। अभी उसके ऊपर बेस कुछ एग्जांपल्स हम लोग चेक करते हैं कि कैसे सॉल्व कर सकते हैं या फिर इसमें करना क्या होता है। बस इतना ही याद रखो कि आपके रेशियोज है एंड राइट एंगल ट्राइंगल है, एंड उसके अपोजिट साइड क्या होती है, एडजस्ट साइड क्या होती है, हाइपोटेन्यूज क्या होती है, बस दैट्स इट, यू गेट योर आंसर्स। चलो देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का ये रहा आपके सामने, दिस इज व्हाट वी हैव द राइट एंगल ट्राइंगल, इमेजिन इट इज ए बी सी एंड दिस इज थीटा। ओके, दिस एंगल इज थीटा। रिमेंबर वन सिंपल थिंग, साइन हो या फिर कॉस हो या फिर टैन हो या फिर कोई भी हो, कोई भी रेशियो, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हो, फर्स्ट लेटर इज नेवर कैपिटल, इट इज ऑलवेज स्मॉल। तो ऑलवेज रिमेंबर दैट, ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं उनके फर्स्ट लेटर जो होते हैं वो कभी भी कैपिटल नहीं लिखते, वो हमेशा क्या लिखते हैं, स्मॉल लेटर से लिखते हैं। सिर्फ आपने अगर साइन लिखा तो इट हैज़ गॉट नो मीनिंग, इसमें कोई भी मीनिंग नहीं है इसका। साइन सिर्फ लिखा तो कोई भी मीनिंग नहीं है। तो क्या होता है, साइन के साथ एक एंगल एसोसिएटेड होना चाहिए तभी उसका कुछ मीनिंग बनेगा, ये भी याद रखो। तो नॉर्मली बच्चे क्या करते हैं, कभी कभी अपने लेजीनेस की वजह से, लथार्जिक एटीट्यूड की वजह से क्या करते हैं, सिर्फ साइन लिख लेते, लेकिन वो सिर्फ साइन का कोई मीनिंग नहीं है, ये आपको याद रखना चाहिए। सेकेंड थिंग वन शुड रिमेंबर के साइन थीटा इज नॉट साइन इन टू थीटा, ये एक सबसे बड़ी गलती है, ऐसे कुछ नहीं होता। इट इज़ नॉट साइन इन टू थीटा, इट इज़ साइन ऑफ थीटा। ऑफ का मतलब यहाँ पे इन टू नहीं है। ओके, सो ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट। तो क्या है उसका मतलब, ये सभी चीज़ें हम लोग देखेंगे, डोंट वरी। लेकिन अभी तो याद रखो कि ये इन टू नहीं है, ठीक है, एक जस्ट एसोसिएशन है, जस्ट एसोसिएशन है और कुछ नहीं, ठीक है। इज दिस क्लियर? गॉट इट? चलो आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं, उसके बाद हम लोग सोचते हैं उसके बारे में क्या क्या करना है। कुछ नहीं, सपोज इमेजिन योर गिवन सम ए बी वैल्यू एज 3 एंड बी सी वैल्यू एज 4, एंड आपको फाइंड क्या करना है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, फाइंड साइन थीटा, सेक थीटा एंड टैन थीटा, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। कैन वी फाइंड इट? चलो देखते हैं, कुछ बात नहीं। साइन थीटा, व्हाट इज साइन थीटा इज इक्वल्स टू, आपको पता होना चाहिए साइन थीटा क्या होता है, क्या होता है साइन थीटा? साइन थीटा होता है, मुझे लगता है, क्या होता है, अपोजिट साइड अपॉन, अपोजिट साइड अपॉन क्या होता है, कम ऑन टेल मी, हाइपोटेन्यूज, राइट, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज। सो अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज। लेकिन ये आपको नहीं लिखना है बिल्कुल भी, दिस यू डोंट हैव टू राइट। तो करना क्या है, अपोजिट साइड, तो लिखो ना अपोजिट साइड कौन सी है, ए बी अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना है, ए सी, ये लिखना है डायरेक्टली। यू डोंट हैव टू राइट दैट डेफिनेशन दैट अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज, बिल्कुल जरूरत नहीं है। ए बी कितनी है वैल्यू, ए बी 3 है, ए सी कितनी है, अरे बाप रे, ए सी तो हमें पता नहीं है, तो आई हैव टू फाइंड ए सी। तो कैसे फाइंड कर सकते हैं हम लोग ए सी, पाइथागोरस थ्योरम से, ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, राइट। तो इट इज़ 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर, वॉट इज इट, 9 प्लस 16 25, तो आपको ए सी ईजिली मिल जाएगा 5, करना तो पड़ेगा, देर इज नो ऑप्शन। तो ये आ गया साइन थीटा। सेक थीटा, वॉट इज सेक थीटा इज इक्वल टू, तो सबसे पहले फॉर्मूला, सेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉस का है। ओके, सेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉस का है, देख लो यहाँ पे, सेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉस है। व्हाट इज सेक, हाइपोटेन्यूज अपॉन एडजेसेंट साइड, हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज ए सी,
अपॉन एडजेसेंट साइड, तो थीटा का एडजेसेंट साइड क्या हो जाएगा, बीसी आ जाएगा, एसी अपॉन बीसी। ठीक से लिखना है प्रॉपरली, दिमाग यूज करके ठीक से लिखना है। तो व्हाट इज एसी, एसी इज 5, बीसी क्या है, बीसी 4, दैट्स इट। टैन थीटा क्या होता है, फॉर्मूला टैन थीटा का, अपोजिट साइड अपॉन एडजेसेंट साइड, परफेक्ट, अपोजिट साइड अपॉन एडजेसेंट साइड। तो अपोजिट क्या है, ए बी अपॉन एडजेसेंट साइड, एडजेसेंट साइड का मतलब क्या हो जाएगा, बी सी। ये आ गया मेरा ए बी अपॉन बी सी, ए बी कितना है 3, बी सी कितना है 4, काम खत्म। सच अ सिंपल कॉन्सेप्ट, सच अ सिंपल कॉन्सेप्ट, इजंट इट। चलो इसको थोड़ा सा और डिफिकल्ट करते हैं, कैन वी, चलो देखते हैं, थोड़ा सा और डिफिकल्ट करते हैं। फाइन कॉस ऑफ 90 माइनस थीटा, साइन ऑफ 90 माइनस थीटा एंड टैन ऑफ 90 माइनस थीटा आपको फाइंड करना है। चलो ये क्या बन गया 90 माइनस थीटा, तो आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि 90 माइनस थीटा क्या होता है। लेट मी टेल यू, ये जो एंगल है ये अगर थीटा हो तो एंगल ए विल बी 90 माइनस थीटा। तो बेसिकली व्हेन आई वांट टू फाइंड आउट कॉस ऑफ 90 माइनस थीटा, दैट मीन्स आई एम फाइंडिंग कॉस ऑफ दिस पर्टिकुलर एंगल। कौन से एंगल के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, ये एंगल के बारे में बात कर रहा हूँ, ये वाले एंगल के बारे में बात कर रहा हूँ, कॉस ऑफ ए, ओके, ये एंगल के बारे में। तो चलो सबसे पहले फॉर्मूला देखो क्या है कॉस का, कॉस का फॉर्मूला मतलब डेफिनेशन क्या है, एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस। तो कॉस इस एंगल का एडजेसेंट साइड, इस एंगल का एडजेसेंट साइड क्या होगा, ए बी होगा। तो इट इज ए बी अपॉन हाइपोटेन्यूस, हाइपोटेन्यूस तो कॉमन रहता है ए सी, और द आंसर 3/5। साइन ऑफ 90 माइनस थीटा चेक करते हैं, साइन ऑफ 90 माइनस थीटा, तो 90 साइन इसी एंगल के बारे में डिस्कस करना है। साइन क्या होता है, अपोजिट साइड, इस एंगल का अपोजिट साइड क्या होगा, ये होगा अपोजिट साइड बी सी अपॉन ए सी, राइट। तो इट इज़ 4/5, बराबर है, सिंपल सी बात है। टैन ऑफ 90 माइनस थीटा देखो, टैन ऑफ 90 माइनस थीटा मतलब टैन ऑफ दिस एंगल, ये एंगल जो दिख रहा है ये एंगल के बारे में, अपोजिट साइड अपॉन एडजेसेंट साइड, तो इट इज़ बी सी अपॉन ए बी, क्या हो जाएगा बी सी अपॉन ए बी 4/3। बात समझ में आ गई, इजंट इट, सिंपल है ना, बहुत इजी है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ओके आज के लिए बस यहीं पे रुक जाते हैं, ट्रिग्नोमेट्री का हमने सर जस्ट बिगनिंग किया, लेकिन आपको काम क्या करना है आज, टुडे व्हाट यू हैव टू डू। सबसे पहली बात, ट्रिग्नोमेट्री को इतना ईजी समझो मत, सबसे पहली बात। और जो एवरीडे मैं काम बोलता हूँ, जो एवरीडे काम बोलता हूँ वो ब्लाइंडली फॉलो करके कंप्लीट करो, अदरवाइज यू विल नेवर गेट द टॉपिक प्रॉपरली। ओके अगर आप सामने होते मेरे तो मैं ये याद करवा के लेता, ओके लेकिन अभी आप सामने नहीं हो, इसलिए मैं आज होमवर्क कम देके बस एक चीज़ आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू, व्हाट दैट इज़, नथिंग बट रिमेंबर दिस फॉर्मूले, जो भी है डेफिनेशन जो है उसको आपको याद रखना है। तो आपको नोटबुक है आपके पास, नोटबुक में ये डायग्राम ड्रॉ करो ट्रायंगल का, एंड ये सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो है इनको याद करो, उनके डेफिनेशंस को याद करो। जितना आप लोग ठीक से याद करोगे उतना आपको आगे इजी जाएगा, और ये बिगनिंग है। ओके एवरी टाइम इन दिस विल इंक्रीज, ये जो है ये कॉन्सेप्ट एवरी टाइम इंक्रीज हो जाएगा, बहुत सारे फॉर्मूले आने वाले हैं। ओके ये तो अभी शुरुआत है, ये तो अभी शुरुआत है। तो चलो आज बस आपको ये फॉर्मूले कंप्लीट करने हैं, और बस दो क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। एक क्वेश्चन तो आपके सामने पड़ा हुआ है, ये रहा क्वेश्चन, ये रहा, ठीक है, उसी में देता हूं। दो क्वेश्चन आपको कंप्लीट करना है, ये ए ऐसे करते हैं हम लोग, बी क्या कंप्लीट करना है, साइन थीटा सेक थीटा एंड कॉट थीटा आपको फाइंड करना है, एंड सी क्या फाइंड करना है, साइन ए टैन ए एंड कॉट सी, ये आपको फाइंड करना है। अभी आप बोलोगे ए एंड ए क्या है, ये एंगल है, नेम है एंगल के, तो कुछ भी दे सकते हैं हम लोग, थीटा भी बोल सकते हैं, सी भी बोल सकते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम, इट्स ओके। तो यही एक बात समझने के लिए मैंने आपको क्या किया, सारे एक ही क्वेश्चन में दे दिया है, सारे एंगल्स एक ही क्वेश्चन में दे दिए। ओके तो चलो देखो इसके ऊपर वर्क करो, लेकिन आज का दिन आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ ट्रिग्नोमेट्रिक ये जो भी रेशोज हैं इनके डेफिनेशंस को क्या करना है, याद करना है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करोगे, ये क्वेश्चन सॉल्व आपको याद करने के बाद करना है, बिल्कुल भी
इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको डेफिनेशंस को देखना नहीं है, यू हैव टू डू इट आफ्टर रिमेंबरिंग. ठीक है, गॉट इट. हाँ, एट द सेम टाइम ट्रायंगल का रिवीजन करते जाना, ट्रायंगल का रिवीजन कंटिन्यू रखो. ओके, ये ज़्यादा काम नहीं देता हूँ मैं हर रोज़, तो आपका ट्रायंगल का रिवीजन हैंड इन हैंड शुड बी कंटिन्यूड. ओके, थैंक यू सो मच, बाय बाय, सी यू.